नमस्कार दोस्तों, प्लम्बर दोस्त में आपका स्वागत है। तो आज हम बात करेंगे एल्गो के जो स्विच होता है, स्विच कंट्रोलर, ऑटो स्विच कंट्रोलर जिसे हम बोलते हैं ऑटोमेटिक पंप कंट्रोलर। और गाइस ये है सबसे सस्ता प्रेशर पंप गाइस। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबा दीजिए जिससे आने वाली वीडियो को इन्फॉर्मेशन मिल जाए। काफ़ी दिनों के बाद आया तो उसके लिए सॉरी, अब से रेगुलर वीडियो आएगा। तो गाइस ये है एल्गो का ऑटोमेटिक स्विच कंट्रोलर जिसे आप प्रेशर पंप भी बोल सकते हो गाइस, सबसे सस्ता प्रेशर पंप है। तो गाइस इसकी सारी डिटेल लिखी हुई है गाइस, यहाँ कितने किलोवाट का है, कितनी रेट लेता है और कितनी फ्रेक्वेंसी है गाइस, मैक्सिमम इंटेंसिटी, सारी चीज़ें ये लेता है यहाँ। तो आप सारी चीज़ें देख सकते हो, सारी लैंग्वेज में है। एल्गो कंपनी का, इससे ओपन करते हैं गाइस। और गाइस इसकी मैंने एक वीडियो भी बनाई हुई है, लेकिन वो थोड़ा डिफरेंट टाइप का था कंट्रोलर, तो उसकी वीडियो भी, इसको कैसे इंस्टॉलेशन करते हैं तो उसका वीडियो भी जल्दी आ जाएगा, 1-2 दिन लगेंगे गाइस। और ये है हमारा ऑटोमेटिक स्विच कंट्रोलर, और ये कैसे काम करता है उसके बारे में हम बाद में बात करेंगे गाइस। ये इसकी जो घड़ी है, और गाइस अंदर इसका कुछ 1 ईयर की वारंटी है, और ये 3 टाइप के आते हैं गाइस। तो हम ये जो नीचे वाला है, हम इसकी इंस्टॉलिंग बताई हुई है, सेम इंस्टॉलिंग होती है, कुछ डिफरेंट नहीं होता है। बाकी ये सारा पेपर वर्क, इससे कोई पढ़ने से बहुत कुछ ज्ञान मिल सकता है, नहीं पढ़े तो भी आप खुद ज्ञानी हो यार। तो गाइस ये है हमारा ऑटोमेटिक स्विच कंट्रोलर। दिखने में बहुत सा सिंपल सा लग रहा होगा, लेकिन बहुत ही अच्छी चीज़ है ये। आपके नॉर्मल आधा HP की मोटर में लगा दूंगे ना, तो गाइस जो 20,000 का प्रेशर पंप आता है अच्छी कंपनी का, उनको फेल कर सकता है गाइज। और आप आधा HP की मोटर में आपको 4 बाथरूम के अंदर ये आपकी सप्लाई कर सकता है प्रेशर पंप जितनी गाइज। और ये है हमारे 2 तार, एक तो एक पावर में लग जाएगा और गाइज एक मोटर में लग जाएगा तार। तो दोनों ही तार को आपको कनेक्ट करने पड़ेंगे, जो इंस्टॉलेशन में आगे मैं बताऊंगा। ये बार है, कितने बार ये लेती है प्रेशर, कि कितना प्रेशर आता है, वो इसकी घड़ी है। बाकी इस प्रेशर पंप की आपको इंस्टॉलेशन जल्दी ही मिल जाएगी। तो गाइस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए जिससे आने वाली वीडियो को इन्फॉर्मेशन मिलती रहे आपको। तो गाइस ये हमारा घड़ी है, बाकी ये रिस्टार्ट है, यहाँ से आप स्टार्ट रिस्टार्ट कर सकते हो। जब आप तार लगा दोगे उसके बाद ये आपको इंस्टॉलेशन समझ में आ जाएगा कि किस प्रकार से इंस्टॉलेशन करना है, नहीं करना है। एक और इसी प्रकार 3 तरह के आते हैं ये, एक ये है और 2 ऊपर वाले हैं। तो इस प्रकार आपको मैं बता दूंगा। और गाइस हाँ, वो इस प्रकार का दिखता है, जो बॉक्स पे आपको दिखाई दे रहा है इस प्रकार का। उसमें ऑटोमेटिक स्विच कंट्रोलर, उसमें भी बटन आते हैं गाइस LED टाइप्स में, लेकिन वो इतना अच्छा नहीं है, मतलब बराबर है दोनों क्वालिटी की। हम अच्छा बुरा की बात नहीं कर रहे, मतलब उसमें बटन टाइप आते हैं 3-4 बटन, आप पावर ऑन ऑफ और रिस्टार्ट कर सकते हो। ऑटोमेटिक है ये भी और वो भी। तो गाइस इसको लगाते कैसे है उसकी बात करूँ तो गाइस आपको ये सिंपल सा, आपको क्या करना होगा, ये जो नीचे है ना, इसको मोटर पे लगा देंगे। जो मोटर का इनलेट आउटलेट होता है ना, जब भी बताता हूँ गाइज। ये है हमारी मोटर, अभी इसको ओपन करते हैं गाइज, मोटर की थैली हटाते हैं गाइज, 1 सेकंड रुकना। तो गाइज़ ये हमारा मोटर है। आपके पास भी ऐसा कोई मोटर होगा आधा HP, 1 HP, तो कोई भी कंपनी का होगा, उसमें आप ये स्विच लगा सकते हो। और गाइस काफ़ी क्वालिटी के साथ, मैंने जो स्विच लगाया था वो आधा HP की मोटर थी, लोकल कंपनी की मोटर थी, लगभग 2,500-3 हज़ार की मोटर थी, और ये भी 3,000 का है। तो गाइस 6,000 के अंदर आपको 4 लेटरिन बाथरूम का पंप, प्रेशर पंप मिल जाएगा। अगर आपको स्विच लगाना है, इतना सस्ता कहीं नहीं मिलने वाला। इस प्रकार आप इंस्टॉलेशन कर सकते हो। और गाइस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। जल्दी इसकी इंस्टॉलेशन की वीडियो लाने वाला हूँ गाइस। थैंक यू वॉचिंग माय वीडियो।